रिलेशन चैनल हासी में आज आपका स्वागत है। हमारे यहाँ पहुँचे राजकुमार जी जांगड़ा और इन्होंने आज बनाया है कबूतर के लिए घोंसला। तो राजकुमार जी बताइए, आपने कितने दिन में बनाया है ये? एक दिन पूरा लग गया है और 500 रुपये इसकी कीमत है। और जो है ना, ये कबूतरों के लिए स्पेशल बनाया गया है। बाकी हम चिड़िया के घोंसले ही बनाते हैं। चिड़िया कबूतर किसी चीज़ का भी घोंसला आपने बनवाना है तो हमारे से संपर्क करें। तो ये आपने आज पहली बार बनाया है, इससे पहले बनाए हैं? ये पहली बार बड़ा कबूतरों के लिए घोंसला